क़यामत से पहले का आखिरी रमजान कैसा होगा। तो यार उस आखिरी रमजान के बाद सिर्फ एक साल के अंदर ही पूरी दुनिया के इंसानों की मौज कर जाएगी, क्योंकि उसके बाद रमजान नहीं बल्कि क़यामत आएगी और पूरी दुनिया को भस्म कर दिया जाएगा। किताबुल फित्र में हजरत नईम बिन हम्माद से रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत से पहले एक रमजान ऐसा आएगा जब इंसानों को एक जोरदार आवाज सुनाई देगी। ये आवाज इतनी ज्यादा तेज और भयानक होगी कि इंसान तो इंसान बल्कि सभी जानवर और दुनिया पे मौजूद हर एक मखलूक सहम जाएगी और सभी लोग इसी खोज में पड़ जाएंगे कि आखिर ये कैसी आवाज थी और कहां से आई थी। मगर लाख कोशिशों के बावजूद भी इसका पता नहीं लगाया जा सकेगा कि आखिर ये आवाज कहां से आई थी। आगे नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिस रमजान ऐसी आवाज सुनो तो उसके बाद एक साल का खाना पानी अपने घर में जमा कर लेना, क्योंकि उस आवाज के बाद रिस्क को उठा लिया जाएगा। वैसे आपके रोजे कितने हो